सागर के शहर के मोतीनगर धर्मश्री रोड पर बीएस जैन बगीचा के सामने बुधवार रात तेज रफ्तार एक एसयूवी दो घरों में जा घुसी। अनियंत्रित एसयूवी की टक्कर इतनी तेज थी कि वह एक घर की दीवार तोड़ते हुए दूसरे घर में जा घुसी। अचानक हुए इस हादसे से हड़कंप मच गया। टक्कर से घरों में मौजूद 4 लोग घायल हो गए। वहां खड़ी 3 बाइक और गृहस्थी का सामान क्षतिग्रस्त हो गया। क्या आप भी दुबले पतले हैं? आप भी बनाना चाहते हैं बॉडी? तो आज ही ज्वाइन करें एलाइट जिम। सर्व सुविधा युक्त जिम, 4500 स्क्वायर फीट का स्पेस, यूनिसेक्स जिम। हादसा होते ही इन परिवारों में चीख पुकार मच गई तो बड़ी संख्या में राहगीर एकत्र हो गए। हादसा होते ही ड्राइवर भाग निकला। लोगों ने पीड़ितों की मदद की और पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने क्रेन बुलवाकर एसयूवी को बाहर निकलवाया और घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। उनके घर में है। बड्डे पीछे वो टायर फंसाओ नीचे वो है वो फंसाओ की पंचर लगाया था पंचर। पंचर लगाया घायलों में घनश्याम सिंह राजपूत, सुरेंद्र सिंह राजपूत, नंदराम सिंह राजपूत शामिल हैं। पुलिस ने बताया कि देवेंद्र सिंह राजपूत एवं रिंकू विश्वकर्मा की रिपोर्ट पर पुलिस ने प्रकरण दर्ज किया है। पुलिस ड्राइवर की तलाश कर रही है। एसयूवी जब्त कर ली गई है। क्या आप भी दुबले पतले हैं? आप भी बनाना चाहते हैं बॉडी? तो आज ही ज्वाइन करें एलाइट जिम। सर्व सुविधा युक्त जिम, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, कार्डियो, योगा, जुम्बा, एरोबिक, प्लेट एक्सरसाइज, स्टीम बाथ, 4500 स्क्वायर फीट का स्पेस, यूनिसेक्स जिम। सभी प्रकार की आधुनिक मशीन से युक्त एलाइट जिम। पता है गुप्ता लॉज के सामने, स्टेट बैंक कॉलोनी, शिवाजी वार्ड, तिली रोड, सागर, मध्य प्रदेश। 7987289251।